जबत बाण और बाण सामग्री को पुलिस निष्क्रिय करने समय प्रचंड बोमा शब्द थरिला कलेई पंचायत अनेक गाँ घर द्वार थरिबा सहित भांगी झरका काच भयर आतंकित हुई घर बाहर को बाहरी आसी ग्रामवासी एपरी अघटना घटी भद्रक ब्लॉक कलेई पंचायत में गत संध्यारे कलेई गाँ मुंडे भद्रक पुलिस पक्षर जबत मात्राधिक बाण और बाण तैयारी सामग्री को निष्क्रिय जनापड़ी अग्निशम बाहिनी समेत पुलिस उपस्थित रही बाण सबूक निआं लगाई निष्क्रिय कर प्रचंड बोमा फुटा शब्द शुणा सहित निआं और धूआंमय हो जाता आकाश अनेक लोकों घर आखपाखे निआं छिटा पड़ता लोके अभियोग कर पंचायत मुंडरे एपरी करा पूर्व स्थानीय सरपंच समेत ग्रामवासी को अवगत कर अभियोग होईछि। अन्यपटे आगामी दिन में बाण निष्क्रिय स्थानगुड़िक लोकों अवगत करा सहित जनगहलीपूर्ण स्थान ठारू अनति दूर में बाण निष्क्रिय कर भद्रक अतिरिक्त आरक्षी अधीक्षक सरपंच किंबा ग्रामवासी को अवगत करा अभियोग होईछि। जेतेबेले बाण सबको निष्क्रिय करा प्रचंड बोमार शब्द सृष्टि होइतिला लोकंकर घर आखपाखे बाण सबू छिटकी पड़ता लोके एठी अभियोग करिसंती अनेक लोकंकर घरर झरका काच भांगी जाइछि भୟରେ घर बाहर को दौड़ी आसी ग्रामवासी माने प्रकृत में कौन घटिला विस्फोरण केउठी हैला किंतु ये बाण जेतेबेले निष्क्रिय करा जाउछि सेतेबेले सरपंच को अवगत करा जिबार थिला एवं ग्रामवासी को मध्य अवगत करा जिबार थिला किंतु यह करा जाई नै बोली मध्य ग्रामवासी अभियोग करिसंती लोकंकर घर फाटी जाइछि एते जोरे शब्द होइतिला प्रचंड शब्द रे झरकार जो काच रहिछि सेगुडी को मध्य भांगी जाइछि तेणु एठी लोक माने संपूर्ण भावे अभियोग आनिचंती या पूर्व तांको कोनोसी प्रकार अभियोग करा जाई नथिला बोली मध्य से माने कहिसंती घर सब दुली गिला बम जते फुटला हम सब डरी की छानिया मो मुंडो बिंदिला 5टा पर राती 8टा पर्यंत मो मुंडो बिंदिला धमकर तापर कबाट झरका सब भांगी काच झरका सब भांगी खसी पड़ला और जे हमर से जो बम फुटिला तार दूर एते बडटे आसी हम दांड द्वार दमाल के पड़ी सब छिड़ी गला हम सब देखि डरी जाई घरे सब घर को पळेयन कबाट देते तापर कहले एठी पाखर फुटौजंदी आनी की सेपटू गला आलको पुलिस वाला छाडू नांती ग्रामर लोक माने आतंकित माने बहुत आतंकित होइछन जोटा कि असंभव प्रकार जोटा ए प्रकार शब्द आमे भी जीवन केबे आमे सुनि नथिलु प्रथम आम धाणा थला काले घड़घड़ी मारुछि तापर बाल के बाहर के बाण फुटुछि किंतु जहाँ जना पड़ला एटा प्रशासन तरफ एटी मनमुखी पंचायत को जना जाए नहीं कि कौन जनसाधारण जना जाए मत सरपंच को जना जाए नहीं ये कार्यक्रम करा एथर आरआई निजे ये उपस्थित रही मुझे खबर पाइली नहीं देखो आमर जो आप जानते विगत दिन में आमर पुना बजार थाना अंचल जो एक इलिगल फायर क्रैकर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चलता जोटा कि अग्निकांड घटी किसी लोकर जीवन हानि होता से केस जो जबत होता जो फायर एक्सप्लोसिव डिफ्यूज करा से समस्त प्रिकसन व्यवस्था निया स्टेट बीडी टीम को एंगेज कराइला फायर टीम आ निजे एडिशनल तहसीलदार एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट हिसाब से प्रेजेंट थे तेणु से समस्त प्रकार तार जहाँ व्यवस्था विधि व्यवस्था रही से प्रिकसन नहीं डिफ्यूज करा